जस्टिस दे शो अज दा मुद्दा च मैं केपी सिंह तुहाडा सब दा स्वागत करदा। लगातार ये चर्चा चल रही है भारत चीन दे विचाले जिहड़ा गलवान घाटी विच इह सब कुछ वापर रिहा उस ते लगातार डिबेट्स हो रही हैं ते इस डिबेट्स दे विचाले सियासत खूब हो रही है पर उन्हां शहीदां दे परिवारां नूं जवाब कौन देवेगा। मैं सवाल लगातार पुछ रिहा ये मंच ये सवाल लगातार पुछ रिहा शहीदां दे परिवारां नूं जवाब किहड़ा दित्ता जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सर्व पार्टी बैठक की है उस बैठक तो बाद उन्होंने जिहड़ा सुनेहा दिता है कि साडे किसी भी हिस्से ते किसी भी खेत्र ते चीन का कब्जा नहीं है। चीन का नाम लिया उन्होंने लगातार ये सवाल किया जा रहा है चीन का नाम नहीं लिया जा रहा चीन का नाम लिया पर हुण भी सवाल बाकी है कि है कि जिहड़े शहीद हुए है जवान उन्होंने परिवारों को कोई जवाब दिता क्या है। सवाल उन्होंने परिवारों का है सियासत खूब हो रही है हालांकि बाकी पार्टियां ने भी सवाल प्रधानमंत्री अगे रखे है उन्होंने की जवाब दिता क्या उसका भी इंतजार उस तरीके किया जा रहा जिवें वो पहला जवाब दे रहे थे जिवें पहला वो सवाल कर रहे थे किवें दे सकते हैं प्रधानमंत्री ने उन्होंने की गलबात की है क्या पर सवाल फिर एक बार ही शहीदों के परिवारों का तो असं एक सवाल पूछांगे कि सियासत पाएगी शहीदों का मुल। पॉइंटर्स ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰ ਲਈਏ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨੇ ਆ ਲਦਾਖ ਦੀ ਗਲਵਾਨ ਵੈਲੀ ਵਿੱਚ ਹਿੰਸਕ ਝੜਪ ਤੇ ਸਿਆਸਤ ਖੂਬ ਤਪੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਪੀਐਮ ਮੋਦੀ ਨੇ ਸਰਵ ਪਾਰਟੀ ਬੈਠਕ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇੱਕੋ ਸੁਰ ਵਿੱਚ ਚੀਨ ਨੂੰ ਟੁਕਵਾਂ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਮੰਗ ਉੱਠੀ ਹੈ ਤੇ ਭਾਰਤ ਚੀਨ ਦੇ ਫੌਜੀਆਂ ਵਿੱਚ 15-16 ਜੂਨ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇਹ ਝੜਪ ਹੋਈ ਸੀ ਖੂਨੀ ਝੜਪ 20 ਭਾਰਤੀ ਜਵਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਆ। ਚੀਨ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਹਾਲਾਂਕਿ ਫੋਰਨ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਸੀ ਚੀਨ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਡਿਨਾਈ ਕੀਤਾ। ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਚੀਨ ਤੋਂ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਐਲਐਸਸੀ ਤੇ ਤਣਾਅ ਅਜੇ ਵੀ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ ਵਿਸ਼ਵ ਭਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹ ਸਟੈਂਡ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕੰਡੈਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋ ਸ਼ਾਂਤੀ ਰੱਖੋ। ਨੇਪਾਲ ਅਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ 'ਤੇ ਦਬਾਅ ਪਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਰੂਫ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਇਸ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਰੁਫ ਕਰਾ ਰਿਹਾ। ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਡਿਫੈਂਸ ਐਕਸਪਰਟ ਨੇ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਕੌਮੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਅਕਸਰ ਕੋਲਮ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਇੰਡੀਅਨ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਤੱਥ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਦੇ ਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਸੱਦਿਆ। ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਇਹੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਸਪੀਚ 'ਤੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਬਾਅਦ ਜਾਊਂਗਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ 20 ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕੇ ਪੀ ਜੀ। ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਾਜੇ ਕੀਰਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਸ਼ਠਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਤੀ ਵਫਾਦਾਰੀ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਪ੍ਰਤੀ ਵਫਾਦਾਰੀ ਉਸਨੂੰ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕਰਦਾ ਔਰ ਇਹ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਨਿਹੱਥੇ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਬੇਰਹਿਮੀ ਨਾਲ ਚੀਨੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਔਰ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਫੇਰ ਦਈਏ ਅਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਬਿਟਰੇਲ ਹੋਏਗੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸਘਾਤ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਇਹ 'ਚ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਾਂ ਹੁਕਮਰਾਨ ਪਾਰਟੀ ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ 100 ਵਾਰੀ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਪਾਸੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ। ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਰਵ ਪਾਰਟੀ ਬੈਠਕ ਕਰਦੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਟੈਰੀਟਰੀ 'ਤੇ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਪੋਸਟ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਕਬਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਗਾ ਅਤੇ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਜਵਾਬ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੀਨ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਲੈ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਬਾਕੀ ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਉਹ ਸਾਡੀ ਟੈਰੀਟਰੀ 'ਚ ਆਏ ਨਹੀਂ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹੀ ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਮਗਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਇਲਾਕੇ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਚੌਂਕੀ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਲੜਾਈ ਕਾਹਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫੌਜਾਂ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਨਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਜੇ ਵੀ ਤਣਾਅ ਉਹ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਤਾ ਮਨਦੀਪ ਬਾਜਵਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ
ਤੁਸੀਂ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਕਾਲਮਿਸਟ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੱਖਰਾ ਸਮਝ ਆਇਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਪਲੀਜ਼। ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜੇ ਉਹ 20 ਸਾਡੇ ਜਵਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਘੁਸਪੈਠ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਕਿਸ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਬਿਆਨ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਕੱਲ੍ਹ ਰਾਤ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹ ਲੋਕ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਗਰ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸਘਾਤ ਹੈਗੀਆਂ ਇਹ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਈਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਾਂਗੇ? ਇਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੇਈਮਾਨੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਘੁਸਪੈਠ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਇਲਾਕਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਲੜਾਈ ਕਾਹਦੀ ਹੈ? ਫਿਰ ਤਣਾਅ ਕਾਹਦਾ? ਔਰ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਉੱਥੇ ਨਿਯੰਤਰਣ ਰੇਖਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੂਰੀ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਉਹਦਾ ਕਲੇਮ ਲਾਈਨ ਬਣਾਇਆ, ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੀ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਵੱਖਰੀ ਹੈ। ਉਹ ਜੀ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਔਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਬਲਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਨਿਯੰਤਰਣ ਰੇਖਾ ਤੱਕ ਗਸ਼ਤ ਕਰੋ ਔਰ ਉਸ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਰੱਖੋ। ਅਤੇ ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਚਲੋ ਬਾਇਓ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਟੈਕਨੀਕਲ ਸਵਾਲ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਲੈਣੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਲਦਾਖ ਦੇ ਗਲਵਾਨ ਘਾਟੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ। ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਕਫਾ ਲਵਾਂਗੇ, ਵਕਫੇ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਵਾਂਗੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬਾਇਓ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਵਾਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਟੀ ਵੀ ਦਾ ਵੋਲੀਅਮ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਘੱਟ ਰੱਖਿਓ ਤਾਂ ਜੋ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਛੋਟੇ ਵਕਫੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਏ। ਇੱਕ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਸਵਾਲ ਇੱਕ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿਆਸਤ ਪਾਏਗੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਮੁੱਲ, ਪਰ ਸਵਾਲ ਇਹ ਵੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਿਆਸਤ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇਹਨੇ ਜੋ ਕਿ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਵਾਲ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ। ਬਾਇਓ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਾਇਓ ਸਾਹਿਬ ਕਾਲਸ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਪਿੱਕ ਕਰ ਲਈਏ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੌਣ ਬੋਲ ਰਹੇ ਜੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ? ਮੈਂ ਭਾਜੀ ਜਗਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸੈਨ ਫ੍ਰਾਂਸਿਸਕੋ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਦੇਖੋ ਭਾਜੀ, ਦੇਖੋ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਸਾਡੇ ਚਾਰ ਬ੍ਰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖ ਹੋ, ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਵੀ ਸਿੱਖ ਉਹਦੀ ਲਾਈਫ ਇੰਨੀ ਵੈਲਿਊਏਬਲ ਆ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕੀਤੇ ਬਿਨਾਂ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਚਲ ਜਾਵੇ, ਸਾਡੇ ਸਿੱਖਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਹਰਟ ਕਰਦੀ ਆ। ਦੇਖੋ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ, ਦੇਖੋ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਜੋ ਵਰਲਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਮੇਜ ਇੰਨਾ ਮਾੜਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਲੋਕ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਦਾ ਟਰੱਸਟ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਟੁੱਟ ਚੁੱਕਾ, ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਦੇਖੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਡਾ ਨੇਬਰਹੁੱਡ ਕੰਟਰੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸੇਮ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਪਿਛਲੇ 72 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹਨੀ ਸਾਨੂੰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਭਰਾਵਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰੱਖਿਆ ਆ, ਸਾਡਾ ਫੂਡ ਸੇਮ ਆ, ਉਹਦੇ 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 ਪ੍ਰਤੀ ਇੰਨੇ ਹਾਰਡ, ਇੰਨੇ ਥਰਡ ਕਲਾਸ ਲੈਂਗੁਏਜ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੀ ਅਤੇ ਚਾਈਨਾ ਪ੍ਰਤੀ ਚੁੱਪ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਵਰਲਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹਦੀ ਡਾਂਗ ਤਕੜੀ ਆ ਸਾਰੇ ਉੱਤੋਂ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਇਹ ਚਾਈਨਾ ਮੋਰੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਹੇ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਬੋਲੇ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੈਵੀ, ਈਵਨ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਟੁੱਟ ਸਕਦਾ ਜੀ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਲੱਗੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਇੰਨੀਆਂ ਵੜਕਾਂ ਮਾਰਦਾ ਸੀ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ ਤੇ, ਹੁਣ ਚਾਈਨਾ ਨੂੰ ਇਨਕਾਊਂਟਰ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਦੇਣ ਜਵਾਬ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚੋਂ ਮਾਈਗ੍ਰੇਟ ਇੱਧਰ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਇਤਿਹਾਸਕ ਗੁਰਦੁਆਰੇ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕੀ ਫਰਕ ਆ? ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੋਇਆ ਪੰਜਾਬ, ਅਸੀਂ ਭਰਾ ਸਾਨੂੰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵੱਖ ਕੀਤਾ ਆ, ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੁਣ ਲੜਨਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ। ਜਗਪਾਲ ਜੀ, ਜਗਪਾਲ ਜੀ ਸਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਲੈ ਲਿਆ ਅਸੀਂ। ਬਾਇਓ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ਬੜਾ ਸਧਾਰਨ ਹੈ, ਇੱਕ ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪ੍ਰਤੀ ਸਾਡੀ ਨੀਤੀ ਅਤੇ ਚਾਈਨਾ ਪ੍ਰਤੀ ਸਾਡੀ ਨੀਤੀ, ਦੋਨਾਂ ਵਿੱਚ ਦੋਹਰੇ ਮਾਪਦੰਡ ਕਿਉਂ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁਕਮਰਾਨ ਸੀਗੇ ਉਹ ਚੀਨ ਨਾਲ ਵੀ ਲੋਹਾ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਸੀਗੇ। ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾੜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੜਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਹਾਰ ਹੋਈ ਹੈ, ਮਗਰ ਨਹਿਰੂ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਵਾਲ ਹੈਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪ੍ਰਤੀ ਸਾਡੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨੀਤੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ। ਨਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕਲਚਰ ਸੇਮ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਖਾਣ ਪੀਣ ਸਭ ਕੁਝ ਸੇਮ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮਾੜੀ ਭੱਦੀ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ, ਚਾਈਨਾ ਖਿਲਾਫ ਅਸੀਂ ਬੋਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ। ਇਹ ਹੁਣ ਹੁਕਮਰਾਨ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਨੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਬਲਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਸੁਲਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਮਗਰ ਕੁਛ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਾਰਨ ਨੇ, ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੋਚਣੀ ਪੈਂਦੀਆਂ, ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਬਗਾਵਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਮੁਲਵਜ਼ ਨੇ, ਉਹ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਪ੍ਰੋਪਗੈਂਡਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸੋਚਣੀ ਪੈਂਦੀਆਂ, ਮਗਰ
ये जड़ा ना चीन ने मेरे तो वध कर रहा हूँ हूँ असं भुल गए हैं नागालैंड दे विच मिजोराम दे विच जिहड़े बगावत सी उहदे विच चीन तो मदद कर रहा सी उन्हां दी सार हर पासे सो ये कोई फर्क नहीं जे दुश्मन है तो दोनों दुश्मन ने और जे दोस्त ने दोनों दोस्त ने मगर ये जड़ा ना जड़ा कल दे हुण तो नज़र आ रहा है जड़ा बड़ा नरम जड़ा रवैया नज़र आ रहा है नरम तो भी ज़्यादा नरम है जी एक्सट्रा नरम जड़ा रवैया नज़र आ रहा है ये तो मैं हैरान हाँ और की कहना चाहिए प्रधानमंत्री की कहना चाहिए सी देखो जी ये जिहड़े ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई है वो ये ऑल पार्टी मीटिंग उन्होंने तो वैसे ही उन्होंने कॉन्फिडेंस पोज करना सीगा कि भी असी सरकार दे नाल आ जो कदम तुसीं चुकणे असी तुहाडे नाल आ असी सारी कुर्बानियां असी देवांगे तुहाडे नाल ये तो ये रवायत रही है हमेशा रही है हर एक लड़ाई दे विच कारगिल लड़ाई विच सोनिया गांधी वाजपेयी नाल ऑल पार्टी मीटिंग तों बाहर आके पहली ही गल कही सी असी सरकार दे नाल सो इन्होंने के किस किस तरीके नाल उन्होंने अपना ये सोच लिया एक मतलब जो साढ़े भाई साहब आप होर प्रोस्पेक्टिव लैके भी सोच सकते हैं हो सकता कि प्रधानमंत्री की उस लैवल से या डिप्लोमैटिक चैनल जरिए कोई गलबात सिरे चढ़ चुकी हो जिस बिहाफ कहती है कि सारी टेरेटरी में उन्हों का कोई कब्जा नहीं है गा नहीं देखो असी मन मन के चल सकते कि नहीं मन के चल सकते नहीं देखो ये तो चीज़ा होंदिया ने ये तो जी बैक चैनल ट्रैक टू होर अपना खुफिया गलबात वगैरह होंगी है तो लड़ाई बयान झूठ कह सकते हो नहीं देखो जी बयान तो हुण उन्होंने देता है हुण वो बयान तो वापस तो आ नहीं सकता जे गलबात खुफिया गलबात चल रही है तो फिर चुप रहा ये दसो ये सारा कुछ जी कुर्बानियाँ वो इन्हों जे उदम ने फौज के वगैरह सारा सारे ने पानी फेरता नहीं तो लगता कि जो प्रधानमंत्री साहब ने कहा उसने फौज का मोरल डाउन होगा उन्होंने तो कैसे खुली छूट दी हुई है देखो जी एक दिन तुम कहो कि जी खुले सी खुली छूट दी कि भी जेडे जमीनी पद्धर के जेडे कमांडर ने कि जो मर्जी कर लो दूजे दिन तुम कहते हो कि भी वो तो लड़ाई जाके उन्होंने इलाके लड़ते रहे हो ये कितों नहीं सियाणा पाया नहीं उन्होंने उन्होंने ये मतलब ये सोचना हूँ देखो आप सू व्याख्या करने क्यों ये यहोजा एक परसों तो कल के बयान का इन्ना फर्क क्यों है ये सोचना चाहिए कि क्यों की वजह है नहीं एक सवाल होर पूछा जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयरस की उन्होंने स्टेटमेंट उन्होंने कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है प्रधानमंत्री की स्टेटमेंट तुहानू इहो लगता गल है कि जी प्रधानमंत्री है जिहड़ी नीति नूं बनाउण वाला उही है हाँ जी सारा विदेश हाँ जी सत श्रीकाल जी कौन बोल रहे जी कितों बोल रहे जी हेलो हाँ जी हाँ जी हाँ जी सत श्रीकाल जी केपी सिंह जी हाँ जी हाँ जी सत श्रीकाल जी कौन बोल रहे हो सर कितों बोल रहे हो मैं जी मिडल टाउन न्यूयॉर्क तो बोल रहे हाँ जी न्यूयॉर्क तो मेरा नाम मनिंदर सिंह है हाँ जी मनिंदर जी तुसी अपना सवाल पूछ सकते हो हाँ जी सवाल तो नहीं मैं लेकिन इस मैं थोड़ी जी टिप्पणी देनी चाहूंगा एक मिनट वास्ते जी मैं पंजाब तो गुरदासपुर तो हाँ और मेरे फादर साहब ने 42 साल 42 ईयर्स सर्विस की आर्मी की मेरे ब्रदर एक नेवी च उन्हें 35 साल की है 32 साल मेरा दूसरा ब्रदर उन्हें आर्मी च की है तो मैं खुद नेवी का रिटायर हाँ 18 ईयर 18 साल मैं भी की तो सलाम है जी सलाम है जी साढ़े वालों तुम मेरे वालों भी सलाम मैं अज तक असी ये नहीं सुनिया किसी को फैमिली मैंबर को या फौज को कि कोई बॉर्डर के उत्ते गश्त हो कर रही है साड़ी फौज तो वो बगैर अमनीशन तो बगैर आर्म्स तो कर रही है मतलब डंडे मतलब कि उन्होंने गश्त करनी पै रही है उत्थे हूँ तो तुम देखो भी इंडिया में तो पुलिस वाले को भी एक कॉन्स्टेबल को पिस्टल होंगे तो इन्हों मेरे ख्याल से इस अथॉरिटी चाहे वह आर्मी की अथॉरिटी है तो चाहे वह गवर्नमेंट इन्हों की शर्म आनी चाहिए कि उस खतरे से लाइन के उत्ते बॉर्डर के उत्ते बगैर किसी अमनीशन के बगैर किसी रफल के अपने जवानों भेजे ने यह मतलब तो मैं ये समझ आती कि मोदी जी का 36 इंच का जो सीना से ना वह सुगड़ के 5 इंच का रह गया तो इन्हों अपने घूरने वड़ जाना चाहिए या रजाइया के वड़ के बैठना चाहिए इज दे आर नॉट फिट फॉर दैट टू लीडरशिप यू नो सलाम करते हैं इन्नी देर देश की सेवा की है इन्हों सवाल का जवाब बायो साहब मैं एक छोटे ब्रेक तो बाद जरूर लूंगा जी गल इन्होंने की है बार बार एको सवाल आ रहा कि लाठी डंडिया के नाल उ फौज में भेजा क्यों गया
एक रणनीति है जां एक साडा समझौता हैगा, वह सवाल अपने आप विच वड्डा हैगा। उस समझौते तो बाद कि उस तो बाद असी कोई एक्शन नहीं ले सकते सी, जे चाइना उस समझौता तोड़ सकता असी की कर सकते सी। ब्रेक तो बाद बाजवा साहब को यही सवाल होगा। एक बार फिर तुहाडा स्वागत करते हैं। उस शहादत तक साडा सिर चुकता, असी वार वार उन्होंने शहीदों नमन कर रहे हैं। बाजवा साहब उन्होंने जो मनिंदर सिंह हरां दा सवाल सीगा लाठी डंडिया वाला, वह खुद उन्होंने पूरा परिवार है, खुद आप देश की सेवा कर चुके हैं, उन्होंने की जवाब देना चाहोगे? सब तो पहला तो सलाम है जी मनिंदर सिंह जी ते उन्होंने सारे परिवार को। इन्ने मिला के 150 साल उन्होंने इस मुल्क की सेवा की है, उन्होंने जिन्ना ज़्यादा सलाम कर सकते हैं वो भी घट है। और देखो गल है जी कि 1996 एक समझौता होया चीन के नाल, जिदे तहत सरहद के उत्ते गश्त वगैरह होंगी सी, तो वह कहते भी गोली नहीं चलानी। उसका मतलब ये जिहड़ा दोनों ने यही इंटरप्रेट किया कि हथियार लैके नहीं जाना, जे हथियार लैके जाना तो वह जी अपना बैरल थले होनी चाहिए है ताकि कोई इस तरह गुस्से च आके गोली ना चला दे। तो ये मतलब आम रिवायत बन गई सी कि जी गश्ती दल ने वह बगैर हथियार दे जाते थे। मगर अपने साढ़े इतिहास तो देख के छत्रपति शिवाजी दे जिंदगी तो एक मिसाल है कि वो बीजापुर के जरनैल अफजल खान मिल गया सीगा, और मतलब है तो सी कि कोई समझौते वास्ते कोई मीटिंग सीगी, मगर शिवाजी ने प्रकोशन पूरी ली सी, एक वाघ नख जड़ी सी ना वो अपने हाथों च पा के गए सके, और जदों अफजल खान नाल झड़प हुई तो वह वाघ नख वरत के तो अफजल खान नू मार दिता सीगा। इस तरह साढ़े जवान भी अपने जिहड़े परके वगैरह होर कोट पाए होंदे ने उन्हां विच स्टैन गन पिस्तौल ग्रनेड जिहड़े छोटे हथियार जिहड़े लुकोए जा सकते ने बेनेट भी ते खुकरी वगैरह लैके जांदे सी कि भी किसे चीनियां ते कोई एतबार नहीं करदा। मैं कहिंदा सियासतदान बेशक करन, जिहड़े साडे डिप्लोमैट वह बेशक करन, मगर फौजी जिहड़ा बिल्कुल एतबार नहीं करदा। इस करके वह पूरी तैयारी नाल हुंदे सीगे। और मगर इस मौके पर असी वेख्या जिहड़ी गलवान वादी दे विच झड़प हुई है उहदे विच कुछ लगदा बहुत सख्त हिदायत दित्ती गई सी कि तुसीं हथियार नहीं लैके जाणा। हुण इह उहदी जांच होणी चाहीदी है, इहदी जांच होणी चाहीदी है कि भी किहनें इहनां नूं कहा सी कि तुसीं हथियार नहीं लैके जाणे। और जे प्रधानमंत्री गल मन जाइए ते इह तां उहनां दे इलाके च गए, चीनियां इलाके च गए, जे उहनां दे इलाके च जाओ ते हथियार नाल लैके जाओ। इक कॉल लै लईए बायो सर। हाँ जी, सति श्री अकाल जी, कौन बोल रहे हो सर, कित्थों बोल रहे हो? सति श्री अकाल जी, मैं रेशम सिंह बोलदा न्यूयॉर्क तों। हाँ जी हाँ जी रेशम जी, तुसीं अपना सवाल पुछ सकदे हो। हाँ जी, पहली गल तो यह, मैं देशवासी होने के नाते जो घटना देश दे विच वापरी बड़े दुख की घटना है, ते दूसरी गल ये ते इस गल का बड़े चिर चो खादसा हो रहा है कि मतलब जो इंडिया की पॉलिटिक्स चल रही है इन्होंने मतलब उत्थे बहुत बड़ा नुकसान करा देना, क्यों इन्होंने कोल मतलब कोई भी बड़ा प्लैन नहीं है देशी सुरक्षा वास्ते। तो थोड़ा एक माड़ी छोटी जी एक गल दसना चाहना, मैं अटेंड किया मतलब इंडियन आर्मी दे विच रेगुलर आर्मी दे नाल कैंप, उहदे विच मैनूं एक मेजर जनरल मिले सीगे, उन्होंने एक गल मैनूं वड्डी जिहड़ी कही सी 1962 दी लड़ाई दे विच उह मौजूद सीगे। मैं उन्हां पुछिया वी मतलब उत्थे हार दे कारण की सीगे, उह कहिंदे सीगे कि साडी मीडिया मड़ जे कोई मतलब गल असला बणाउंदा ते चक के फटाफट मीडिया च दे दिंदा साडे कोल आ असला आ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਲੜਦੇ ਸੀ 1962 ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਮੋਰੇ ਕੀ ਆ। ਤੇ ਦੂਜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ, ਹੁਣ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਨਾ ਉੱਥੇ ਮੋਰੇ ਕੋਲ ਰੈਕੀ ਕੀਤੀ ਨਾ ਵਾਸਤਾ, ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਇੰਨੀ ਗੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪਲੈਨ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਪੂਰੀ ਪਲੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨੇ ਅਟੈਕ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਉਹ ਮਤਲਬ ਬਿੱਲ ਪਲੈਨ ਸੀਗੇ, ਪਿੱਛੇ ਮੋਹਰੇ ਮਤਲਬ ਸਿੱਧੇ ਮਤਲਬ ਪੱਥਰ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਗਸ਼ਤ ਲਾ ਕੇ ਮਤਲਬ ਘਾਤ ਲੈ ਕੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆਰਟਿਲਰੀ ਬੈਠੀ, ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰਾ ਅਟੈਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਹੀ ਹੈ ਜਸਟ ਬਿਗ ਮਾਊਥ, ਬਟ ਹੀ ਕੈਨ ਡੂ ਨਥਿੰਗ, ਸੋਰੀ ਟੂ ਸੇ ਦੈਟ। ਪਰ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਸਲਾਮ ਆ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਾਸਤੇ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਸੋਚਣਾ ਪਏਗਾ। ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ, ਆਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫੌਜੀ ਮਰਵਾ ਕੇ ਤੇ ਬਿਨਾਂ ਬੈਠੇ ਅੰਦਰ ਬਰਖਾਸਤ ਕਰੀਏ, ਜੇ ਕਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਦੂਜੇ ਦੇ ਮਤਲਬ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਰੋਟੀ ਸੇਕ ਦਰਾਵਾਂਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਕੇ ਪੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਬਾਜਵਾ ਜੀ। ਠੀਕ ਠੀਕ, ਰੇਸ਼ਮ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਇਹ ਇੱਕ ਕਾਲ ਹੋਰ ਲੈ ਲਈਏ ਆਪਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੌਣ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ?
अपने वी जवान अपने शहीद होए आ जिहड़े कि होने नहीं सी चाहिए पर उत्थे एक सेल्फ डिफेंस वास्ते आंदा वा भी असीं जदों जाणदे आ दूसरे मुल्क चे जां उस जिहड़े भी समझौते अपने पहलो होए आ उहनां नूं असीं उहनां दी गाइडलाइन दे अंडर ही रहिंदे आ पर एक हुंदा ना सेल्फ डिफेंस वास्ते भी उह जिहड़े जवान आ उहनां कोल सेल्फ डिफेंस वास्ते की सीगे की चीज़ सीगी एक ते असीं जानना चाहवांगे फिर दूसरा यह आ भी जिहड़े अपने 20 जवान शहीद होए आ उहनां दे विच चार अपने सिख धर्म नूं बिलोंग करदे आ पर जिहड़ा मैं मीडिया वेख रहा अपना पंजाबी जदों असीं पंजाबी चैनल लाउंदे आ उत्थे साडे उह चार जवान हाईलाइट हुंदे आ पर जदों असीं नेशनल टीवी लाउंदे आ उत्ते उह बिल्कुल हाईलाइट नहीं हो रहे दैट्स अ वेरी सैड दलजीत मान जी दलजीत मान जी कृपा करके गल सुन लो सर तुहाडी गल असी सारी समझ सकते हैं तुसी मौके पे मौके जदों मर्जी मीडिया ते सवाल पूछ सकते हो पर इस मामले च मिलदा असी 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 मीडिया दी नहीं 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 आपा ओवरऑल मीडिया नु इस मामले च ना वंड के देखिए नेशनल मीडिया दी गल मैं कर रहा आपने इंडियन नेशनल टीवी चैनल दे उत्ते जां दूसरे स्टेटां दे उत्ते कोई ये हाईलाइट नहीं किया भी 20% साडे जवान उथे चाइना दे इस टाइम आपा दलजीत जी आपा भी थोड़ी सेंसिटिविटी रखिए शहीद है ओ देश दा पुत्त आ ओ आपा इहनूं ना मंडिए मेरी गुजारिश है तुहानूं असीं सानूं 20 दे बारे ओहो ही दुख आ जिहड़ा 4 दे बारे आ जी लेकिन उस चीज नूं कोई हाईलाइट नहीं कर रहा ਜਿਵੇਂ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਪੱਗਾ ਬੰਨ ਕੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ 20% ਅੱਜ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਆ ਕਿਉਂ ਮਤਲਬ ਉਹਦੀ ਉਹਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਦਲਜੀਤ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਸ ਦਾ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਬਾਇਓਸਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਲਊਂਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਕਫਾ ਲਵਾਂਗੇ ਵਕਫੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਮਿਲ ਰਹੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਓਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿ ਸਿਆਸਤ ਪਾਏਗੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਮੁੱਲ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਾਲਸ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲਗਾਤਾਰ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਦੇ ਜਵਾਬ ਅਸੀਂ ਬਾਇਓ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਾਲ ਲੈ ਲਈਏ ਬਾਇਓ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਕੌਣ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਸਰ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਰਾਜ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਤੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਵਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਕੇਵੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਗੱਲਾਂ ਹਾਂਜੀ ਪਰ ਦੇਖਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਰਿਪੀਟ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਸੀ ਟੋਟਲ ਸੜਕਾਂ ਵੀ ਬਣ ਗਈਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚਾਈਨਾ ਸਾਈਡ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੌਲੇਜ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਸੀ ਤੇ ਜੇ ਅਟੈਕ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 20 ਫੌਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੜੀ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹਦਾ ਬਦਲਾ ਖੂਨ ਦਾ ਬਦਲਾ ਖੂਨ ਲਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਤੇ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਮੈਪ ਵੀ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਚੀਨ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਲਈਆਂ ਬਕਾਇਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਡਿਟੇਲ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਹੁਣ ਆਲ ਆਫ ਅ ਸਡਨ ਅੱਜ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆ ਗਈ ਹੈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡਾ 1 ਇੰਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਚੀਨ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬਾਹਰ ਦੇ ਵੀ ਤਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਕਿ ਨਹਿਰੂ ਨੇ ਚਲੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਚੀਨ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਕੱਲ੍ਹ ਕੁਛ ਦੇ ਦੇਣਗੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਕੰਟਰੀ ਚੀਨ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਹੈਗੇ ਆ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨੇ ਵੀ ਓਪਨਲੀ ਕਹਿਤਾ ਅਮੈਰੀਕਾ ਨੇ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੀਨ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਹੋਣ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹੁਣ ਇੰਪੋਰਟ ਐਕਸਪੋਰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਸੀ ਪਰ ਦੇਖਿਓ ਮੁਕਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਹੋਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੋਰ ਹਫ਼ਤੇ ਦੋ ਹਫ਼ਤੇ ਤੱਕ ਇਹ ਠੰਡੇ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਤੇ ਕੋਈ ਸਟਰੋਂਗ ਸਟੈਪ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਟਰੀਆਂ ਨੂੰ ਰਲ ਕੇ ਲੈਣਾ ਪਏਗਾ ਬਾਕੀ ਮੁਲਕ ਵੀ ਹੈਗੇ ਤਾਇਵਾਨ ਹੈਗੇ ਆ ਫਿਲੀਪੀਨ ਹੈਗੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਕੰਟਰੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਇਹ ਮਾਰ ਮੰਗਵਾ ਸਕਦੇ ਆ ਸਸਤੇ ਸਿਆਸੀ ਰੋਟੀਆਂ ਸਿੱਖੀ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਇੱਕ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਕੁਛ ਸਮਾਰ ਕਰਤਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਆਇਡੈਂਟੀ ਨੂੰ ਲੁਕੋਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਭਾਸ਼ਣ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ
चीन ते डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो जिक्र हो रहा बार बार कह रहे चाइनीज़ माल तुसी सिट दो साड़ दो असी यही कुछ करी जाने तो सिर्फ एक ड्रामा टोटली हांजी भाजपा तीन तीन सवाल गल है जी कि इन्हों के बड़े सही सवाल ने और कुछ इन्हों रोस है गुस्सा है और सही मैंने जी रोस है और सियासी रोटियां तो फिर हूँ दसो इस हर एक मामले के सिकिया जा और चलो हुक्मरान पार्टी भी चलो ऑपोजिशन भी वो इस गल्ल चुकणगे अपने अपने तरीके नाल ते ये सानूं कहिंदा पर अखीर च जिहड़ा ना एक जिहड़ा जिहड़ा तुहाडा नैशनल इंटरैस्ट है वो सब तो उत्ते होना चाहिए ये तो मैं तो यही कहांगा ये हुण अगे सियासतदान इस चीज़ नूं सोच के अपना अगले कदम चुकन। दूजी गल रेशम सिंह ने जो गल कही है ये मैं बिल्कुल मुतफिक नहीं इस गल ते ये दलजीत सिंह मान ने कही है मीडिया बारे हाँ नहीं हाँ जी नहीं हाँ मान साहब की गल तो मैं माफ़ करना मान साहब मैं इस गल तुहाडी गल तो बिल्कुल मुतफिक नहीं है जे पंजाब के शहीद ने सिख शहीद ने उन्होंने भी उन्ना ही माण मिले मीडिया दे विच उन्ना ही माण मिले मुल्क मुल्क तो या जिन्ना दूजिया नूं मिले ये जिहड़ा ना बिल्कुल गलत गल है ये मुल्क जिहड़ा ना एक मुठ हैगा और एक ये तैयार है और संगठित है और ये कभी इस तरह की गल नहीं हुई कि भी ये करके एक पता नहीं पिछले 70 दशकों तो एक ग्रीवेंस कल्चर जहा बन गया हर बारी इस तरह लोग सवाल चुकते हैं मैं कहना कि भी तुम मिसाल दो कोई मिसाल नहीं इस चीज़ का अगे देने तैयार हों क्योंकि है ही नहीं जो तो तुसी हर पासे करके देखो जिहड़ा लद्दाख कोर कमांडर है वह भी पंजाबी है सिख है वह लोग उन्होंने शुभकामनावां भेज रहे हैं जिस दिन ऐलान होया कि भी कल दे दिन जाके उन्होंने नैगोशिएट करेगा तो लोगों ने सोशल मीडिया से बहुत सारी शुभकामनाएं भेजी उन्हों बहुत सारा उन्हों क्या हलाशेरी दी है उन्होंने कहा तगड़ा हो तगड़े होकर गलबात कर तो ये मतलब की है माफ़ करना मैं इस गल दे नाल बिल्कुल सहमत नहीं है। एक होर सवाल है राज जी का जिहड़ा उन्होंने कह रहे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का उन्होंने कहा कि होर बाकी मुल्कां बारे भी उन्होंने कहा कोई शक नहीं है कि बैलेंस ऑफ ट्रेड दे विच असीं बहुत पिछे हैं उन्होंने हाँ जी तो यह तो सही करना पड़ेगा और देखो सानूं इहदा फायदा की हुंदा बड़े मामूली सस्ते किस्म का माल भेजते हैं जिहड़ा कि भी कुछ ज़्यादा चिर चलता ही नहीं तो ये जिहड़ा ना एक बड़ा लोंग टर्म तरीका इहदा फैसला करना चाहिए ये हुण पता नहीं पिछले साल वुहान दे विच की समझौता होया बहुत गुप्त रखा गया बहुत ज़्यादा खुफिया रखा गया किसी नूं नहीं पता लग्या मैं कहना जिहड़ी रूलिंग पार्टी है उन्हां नूं भी नहीं पता तो मतलब कि भाई ये प्रधानमंत्री दफ्तर दे विच ही लुकोया गया सो ये जिहड़ा ना इहो जी गल्लां जिहड़ियां ने टोटलिटेरियन मुल्कां च हुंदियां ने ये हिंदुस्तान वर्गी एक वाइब्रेंट जिहड़ी है जमहूरीयत है उत्थे नहीं ये गल हुंदी कदी नहीं हुई सो ये सारी गल्लां सामने आनी चाहीदियां ने ते एक उन्होंने होर कहा कि बाकी मुल्कां ने चीन नूं आइसोलेट करन दी कोशिश कीती है उसके बावजूद असीं चीन नूं कुछ नहीं कह पा रहे जिहड़े अपना जिहड़े सारे हैगे ने उह इस अपना डर महसूस करदे ने आस्ट्रेलिया हैगा मलेशिया है फिलीपींस है वियतनाम तो ज़्यादा जिन्हां नाल 79 च लड़ाई लड़ी सी उन्होंने अपना दोनों मुल्कों के आपस च सो सारे नूं इस चीज़ का डर हैगा तो वो जापान है जापान है साउथ कोरिया जी तो ये सारे जिहड़े ने नाल शामिल होने वास्ते तैयार ने और ये भी एक वजह है जिहड़े कि भी आस्ट्रेलियन हुण डिफेंस मिनिस्टर नाल गलबात हुई है कोई समझौता होया उन्हें हस्ताक्षर होए ने या जिहड़ी है चार पांच मुल्कां दी जिहड़ी है नेवी ने उन्होंने कट्ठे अपना गश्त की मतलब मश्क वगैरह एक्सरसाइज वगैरह करते हैं वो चीनी भी इस चीज़ को अपना महसूस करते हैं वो भी अपना तरीके नाल अपनी रणनीति के मुताबिक चाल चलते हैं। चलो तुम सारे सवालों के जवाब देते हैं बाजवा साहब एक कॉल होर भी असी लवेंगे ब्रेक तो बाद भी होर कॉल्स लवेंगे अज का मुद्दा दे विच असी सवाल लगातार सियासत तो कर रहे हैं तो इस सियासत दे विच आले सवाल एको ही हैगा कि जिहड़े शहीद होए आ जवान उन्हां दे परिवारां नूं की जवाब देवेगी सरकार अजे तां सिर्फ ये जवाब मंग रहे हैं कि उन्हां नूं ही जवाब दे दे सरकार उन्हां नूं ही दस देवे कि असली स्थिति की है कि अब्रिक तो फिर वापस आ रहे हैं। एक बार फिर थोड़ा स्वागत करते हैं तो बाजवा साहब साढ़े नाल मौजूद है मनदीप सिंह बाजवा बाजवा साहब अजे सवाल लगातार भारत के सारे सवाल तो असीं तकरीबन रख चुके हैं
मैं चाइना का सवाल जरूर करना चाहूँगा, 1962 का जिक्र होंदा, नाथोला वाला जिक्र होंदा, कदे चाइना ने डिस्कलोज किया कि उन्होंने नुकसान कितना होंदा? चाइना हमेशा डिनाई करता इन चीज़ों जो उन्होंने माउथपीस है ग्लोबल टाइम्स, जो असी उन्होंने एडिटोरियल पढ़ीए जो उन्होंने असी स्टेटमेंट्स पढ़ीए सानू इह लगता कि चाइना तो कदे जिंदगी दे विच नुकसान ही नहीं होया चाइना नू कदे। देखो जी टोटलिटेरियन मुल्क है, वो कदी कोई गल कढ़दे नहीं और अपना रोक भी सकते लुका भी सकते हैं, साडे मुल्क जे हो नहीं सकता और एक कदी कोई गल निकली नहीं, वो कोई अपना बाहर नहीं आई कोई कितने किन्ने उन्होंने बंदे शहीद होए कोई फलाना। वो मैं कहना सन 79 जी जंग हुई है उन्होंने वियतनाम के नाल जिते बुरी तरह हार उन्होंने सामना करना पाया, वो गल नहीं कभी निकली। सो वो सारा कुछ कंट्रोल्ड है उत्थे, मीडिया और हर किस्म का जिहड़ा जिंदगी का और मुल्क का सरकार दा ते इत्थे तक के प्राइवेट सैक्टर दा भी जिहड़ा हर शोभा है वो सब कंट्रोल्ड है। सो उत्थे कुछ ऐसी चीज़ निकलती नहीं। बायो साहब कंट्रोल्ड तो हैगा, तुहाडी गल मैं मान ली, तुसीं भी कहता भी सारा कुछ उत्थे मीडिया भी कंट्रोल च, सब कुछ कंट्रोल च। मेरा सवाल यह है कि साडे इन्नियां सैटेलाइट इमेजेस आउंदियां साडे कोले इन्नी टेक्नोलॉजी है बाहरले मुल्कां दी, जे असीं जिक्र करिए वो भी जिहड़ा कोई डाटा उहनां अगे रखदे उहनूं भी डिनाई कर दिंदे आ। नहीं हूँ ये तो हूँ मारते उन्होंने आ गई है, हर एक गल तो ना करते हैं क्योंकि क्योंकि जवाब दे नहीं ना है किसी गल के। हूँ इतने जरा समझ लो एक साडा फौजी है या एक जरा सिविल प्रशासक है जो पुलिस अफसर है और उत्ते तक मतलब सियासतदान है वो जरा जे अफसर ने सरकार के अफसर ने फौजी अफसर भी वो किसी सियासी हुक्मरान दे जवाब दे ने। जिहड़ा सियासी हुक्मरान है वो पार्लीमेंट नूं और अखीर ते जाके अपने कंस्टिट्यूएंट्स नूं जवाब दे आ, उन्हें भी अपना जे वो काम नहीं करेगा या जवाब नहीं देगा या लोगों की शिकायतों नूं नज़रअंदाज करेगा तो फिर लोगों ने उन्हें चुन के वापस नहीं भेजना। साडी तां सर हिस्टरी जवाब मंगती रहेगी हमेशा, साडी हिस्टरी ने मिस्टर नेहरू तो भी जवाब मंगया, साडी हिस्टरी है मिस्टर मोदी तो भी जवाब मंगेगी। देखो सब तो सरकड़वे सके नेहरू जी जवाब मंगने वास्ते वाजपेयी जी जो उदो एक जवान पार्लीमेंटेरियन से। सो ये हर तरह के जवाब दे, अकाउंटेबिलिटी हैगी पूरी, वो चीन से कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं। उन्होंने जोड़े रद्दोबदल होंगी है कि भी सक्सैशन होंगी है या कोई पावर स्ट्रगल होता तो बिल्कुल लुक के अपना बिहाइंड क्लोज डोर्स होंगे, तो ये असी उन्होंने तुलना नहीं कर सकते। मगर यह है कि भी वो मेरा अपना जो थोड़ा ख्याल है कि जोड़ा उन्होंने समाज है और उन्होंने सियासी और सरकारी ढांचा जोड़ा ना बहुत कमज़ोर है खोखला विचों और किसी वक्त भी डिग सकता है, उन्हें चंगा धक्का देने की लोड़ हैगी है वो धक्का देने वास्ते सब तो चंगे असी बैठे हैं। मगर साढ़े बच्चे जोड़ा है ना वो लोहा लिया की लड़ है और वो लोहा मैनू तो नहीं लगता कि भी मौजूदा हालात से कोई दे सकता। मेरा आखिरी सवाल बाजा साहब इस कंटैक्स में ही है जो अखीर तेज सवाल चुक लिया, असी कंप्रोमाइज़ तो नहीं कर लेंगे? नहीं देखो कंप्रोमाइज़ किस तरीके किस हद तो होगा कि चीज़ तो होएगा, वो चीनी तो अपना मैं कहना जरा बाउंड्री का जोड़ा सवाल है ये तो कई दशक पहला सुल सकता है, वो तैयार नहीं, वो होर नवे सवाल खड़े करते क्योंकि उन्होंने सियासत ही है। नहीं हूँ LSC नवे तरीके डिफाइन होगी मेरा सवाल LSC का फिंगर 4 तो फिंगर 8 तक असं करा। देखो जी मैनू तो डर यही है कि भी हुण LSC नवा बनेगा, ये कल दे बयान तो बाद मैनू बड़ी मायूसी हो रही है, मैं रात भर सौ नहीं सकिया ते वो देखता रहा लोगों की जिहड़ी प्रतिक्रम वगैरह इस बारे च बहुत ज़्यादा रोस है बहुत अफसोस है और गुस्सा भी बड़ा ते ए हुण अगे जाके देखो कि रूप है हुण की पता कल नूं अपना प्रधानमंत्री भी खुद पलट जाए तो कुछ कह नहीं सकते इस वेले भविखबाणी कुछ नहीं कर सकते, मगर ये जरूर असं कह सकते हैं कि साडी साख नूं जरूर सट वजी है। चलो बायो साहब थोड़ा बहुत धन्यवाद, तुसी बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट्स है इस अज का मुद्दा विच शेयर किए हैं, बहुत शुक्रिया थोड़ा। शुक्रिया जी, जय हिंद। मनदीप सिंह बाजवा हरां दा बड़ा लंबा तजर्बा, तुहाडियां कॉल्स हजे भी आ रही, मैं हुण नहीं कॉल्स लै पा रहा, अपने कोल समां इन्ना ही है, पर कुल मिला के जिहड़ा अज का मुद्दा विच जरा जिक्र होया, असी सवाल उन्हां वी शहीदां दे परिवारां दा रखिया जिन्हां नूं जवाब देना सरकार की जिम्मेवारी है, जिन्हां दे
पुत चले गए जिन्हां दे भरा चले गए उन्होंने जवाब देना बनता है। मैं फिर इत्थे एक गल जरूर कहना चाहूँगा, बायो साहब जिवें कह रहे हैं कि हो सकता कि प्रधानमंत्री साहब नूं स्टेटमेंट बदलनी पै जावे जां LAC या नवें तरीके नाल डिफाइन होवे, पर मेरा एको सवाल आ वह मैं हमेशा चुकता रहूँगा, उन्हां वी शहीदां दे परिवारां नूं सरकार जे जवाब दे दूगी तां असीं होर कोई सवाल सरकार नूं करांगे नहीं। बहुत धन्यवाद।